से आगे निकलते जा रहे हैं और देश भर में मोदी जी के खिलाफ हवा भी तेज होते जा तो इसका परिणाम होना है कि जो मोदी जी के नारा था इस बार चार सौ पार मोदी जी के खिलाफ आम लोग कहते हैं कि अगले चुनाव में मोदी चार सौ पार के बदले लोग कहते हैं सत्ता से बाहर और मोदी के हाथ तो मोदी मेहनत करते हैं हम भी मेहनत करते हैं मेहनत करने की बात लोगों को विश्राम लेने की जरूरत होती तो है तो विश्राम लेना स्वाभाविक है आ, आप भी एक सांसद है उसके बारे में क्या कहें ये अन्याय है घोर अन्ना इनको सजा होना चाहिए जांच होना चाहिए और सच्चाई क्या है इसे ये इसका उजागर होना चाहिए किसी भी व्यक्ति को चाहे वो मंत्री हो या मंत्री का सांत्री हो ये अधिकार तो नहीं है कोई महिला पे अत्याचार करें कोई महिला पे अन्याय बर्ताव करे चाहे वो महिला एमपी ना भी रहे एम एल ना भी रहे महिला तो महिला होती है कोई भी महिला पर इस तरीके की अत्याचार इस तरह की उनकी सम्मान को लेकर छेड़छाड़ करने के अधिकार किसी को नहीं है तो इसके लिए इस कार्रवाई होना चाहिए जो दोषी और दोषी को हिरासत में लेना चाहिए पूछताछ होना चाहिए और सख्त कार्रवाई होना चाहिए तो

तो बना दिए थे काश्मीर के हजारों तादाद के लोगों को जेल में बंद करके सालों साल साल भर और कई सालों तक उन लोगों को जेल के अंदर सरे हुए हमें देखे हैं और जम्मू कश्मीर में अब तक घाटी में जो कश्मीरी पंडितों जिनको वापसी करना इनकी तरफ से वादा किए गए थे वो वापसी नहीं हुई है कश्मीरी पंडित जहां रहा करते थे अभी भी हुआ है रह रहे हैं तो कश्मीर में पहले जो उनको वादा किए थे कि सारे हिंदू पंडितों को कश्मीर में वापस लौटाएंगे उसका क्या नतीजा निकला उसका क्या होगा परिणाम ये देशवासी को मालूम करना जरूरी है और उन्होंने ये भी कहा, कि कहा था कि इस समय मैं पीओ को कब्जा करेंगे दोबारा तब तक पीओ को कब्जा तो नहीं हुई है और कब्जा कब कप करेंगे ये मोदी की सरकार इसका भी जवाब दे मैं तो सदन के अंदर यह भी कहा था कि अंदर जाकर सेब सेब तोड़ से लाके दिखाना यह भी संभव नहीं हुई है बड़ी बड़ी बात तो कहते हैं ये सरकार लेकिन कथनी और करनी में आसमान जमीन की फर्क रह जाते है দাদা তেজস্বিনী यादव ने कहा है সন্তসারে বাড়বে পুলিশ এবং তৃণমূলের যুদ্ধ আক্রমণের জন্য বাংলার মানুষকে প্রস্তুত থাকতে হবে ইন্ডিয়া যুদ্ধে বর্ষা নয় চারশো পারের লক্ষ্যে স্থির মোদী অস্ত্রেই আসবে সংখ্যাগরিষ্ঠতা কোন প্ল্যান বি নেই বিজেপির এএনআই সাক্ষাৎকারে দাবি অমিত শাহ এএনআই কে একটা সাক্ষাৎকার মোদীর চারশো পার স্লোগান আর আমরা বলি मोदी आप सत्ता पे नहीं आओगे इस बार चार सौ पर मोदी क्षमता छड़ा मोदी क्षमता चुनाव आज के पास तो इस बार चार सौ पार सपना है इस बार मोदी की हार

তবুও রুমের নিরাপত্তা আরো জরুরি রুম নিরাপত্তা এটা আমাদের উপায়